मेरे प्यारे दोस्तों, अभी आपको फ्रंट कैमरे में बाइक कैमरे में जानवर दिखा रहा हूँ। सारे के सारे ओरिजिनल आउट क्लास तोता शेफ के अंदर जानवर। जो भैया में से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये जानवर आपको मिल जाएंगे। गुड़िया की स्पेशल ऑफर है, 2 ब्रीडर और 9 बकरियाँ। रेट जब आप सुनेंगे ना आपका दिल खुश होगा। अल्हम्दुलिल्लाह से आप कहेंगे शादेब भाई आज आपने पूरे जब से रेट मैंने वीडियो बनाना शुरू किया ना, आज जानवर भी वैसे माशाल्लाह से वीआईपी लेकर आए हैं। ओरिजिनल गुलाबी माशाल्लाह से इसके अंदर जानवर कोई नहीं है, यानी कि शेरा प्रिंट, अबलक, बीतल, सिर्फ 3 जानवर जो है ना राजनपुरी के अंदर है, वो भी क्रॉस ब्रीड के अंदर है। क्योंकि दोस्त कहते हैं कि शादेब भाई देसी बकरियां दिखाई जाएं। ये ना हमारे फार्म से गाड़ी गुजर के जा रही थी मेरे प्यारे भाई, इस वजह से ज़रा सा बकरियां डर गई, वो पीछे चले गई। आप लोग जानवर चेक करें मेरे भाई, सारे के सारे खूबसूरत रोड क्लास जानवर। ये देखें, एक शेरा प्रिंट, ये बीतल और ये देखें अबलक के अंदर है माशाल्लाह से जानवर। अभी बाइक कैमरे से पीछे से आपको सॉरी दिखाते हैं, फिर एक एक करके दिखाते हैं और इनके हवाने वगैरह भी आपको दिखाता हूँ। ये देखें मेरे प्यारे भाई, नंबर 1 पे आ रही, इसका हवाना देखें कितना बनाना शुरू कर चुकी है। और ये भी आप लोग चेक कर लेना, ये 2 नंबर पे आ रही है और ये 3 पे, और ये देखें ना ये क्रॉस हो चुकी है, इसने बीज निकालना शुरू कर, ये 3 पे आ रही है, 4 पे, और ये देखें ये 5, और ये देखें ये 6 पे, ये मक्खी चीना ब्रीडर आ रही है राजनपुरी, और ये 7 पे, और ये देखें ये 8, और ये माशाल्लाह से 9 नंबर पे आ रही है। ये मेरे भाई जानवर आप लोग देखें अल्हम्दुलिल्लाह से कितने प्यारे जानवर लेकर आए हूँ आपके लिए। स्पेशल लॉट है, बिल्कुल ये खूबसूरत रोड क्लास चीज़ें। जो भैया में से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये लॉट आपको मिल जाएगी। रेट भी सुन लें इंशाल्लाह से, आज आपको पहले रेट बताते हैं। वैसे तो इनका हम रेट बताने वाले थे 27,000 26,000, लेकिन हमारी गुड़िया की तरफ से ये आपको 25,000 रुपये में ये लाट जाएगी। 2,75,000 रुपये का ये फाइनल एंड फिक्स प्राइस होगी, इसके अंदर कमी पेशी नहीं होगी। बकरियों की क्वालिटी देखें और खूबसूरती आप लोग चेक कर लें। एक एक दाना मैं आपके लिए चुन चुन के लेकर आया हूँ माशाल्लाह से। ऐसा प्रिंट, ऐसी क्वालिटी अगर कोई भी आपको दे 25 में, ये सारे जानवर आपको फ्री दूंगा। अकेले बकरे कम से कम इसके अंदर 65,000 के मेरे प्यारे दोस्तों। ये देखें मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह से इनकी क्वालिटी आप लोग चेक कर सकते हैं। अभी मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ मेरे प्यारे भाई। ये मेरे प्यारे भाई माशाल्लाह से नंबर 1 पे आ रही है। कम से कम अकेली पाट की कीमत जो है ना 30,000 रुपये, लेकिन आपको ये जा रही है 25,000 के अंदर। मेरे प्यारे भाई अगर पूरी लाट कोई भाई लेगा, मज़ीद आपको अल्हम्दुलिल्लाह से मेरी प्यारी गुड़िया की तरफ से पूरे पाकिस्तान के अंदर जो भी लेना चाहेगा ना कार्गो फ्री मिलेगी। ये आज आपको एक और सरप्राइज़ वाला रेट दे रहा हूँ, कार्गो फ्री है 25,000 के अंदर। ये नंबर 1 पे आ रही है। अभी आपको 2 नंबर वाली दिखाता हूँ यार। ये मेरे प्यारे दोस्तों माशाल्लाह से आ रही है, देख लें बिल्कुल ये खूबसूरत रोड क्लास चीज़ है। 2 नंबर पे इस तरह की चीज़ साहिवाल के अंदर हो या कराची के अंदर या पूरे पाकिस्तान में कहीं पर हो ना, लोग इनकी वीडियो दिखाते हैं कम से कम 70,000 से लेके 75,000 रुपये में। लेकिन आपको इनके हवाने दोबारा दिखाता हूँ। ये देखें कितना हवाना बना रही है। ये आप लोग चेक कर लें, 2.5 माह तकरीबन 2 माह से ऊपर की कन्फर्म। ये नंबर 1 पे थी जैसे माशाल्लाह से, और इसकी क्वालिटी देखें और ख़ूबसूरती देखें। और ये दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से इसको देखें, ये देखें ये आ रही माशाल्लाह से नंबर 2 पे। ये इसने थैली बनाना शुरू कर दी है। ये दोस्तों आप लोग चेक कर लें, ये 2 आ चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। सारी की सारी वीआईपी ओरिजिनल चीज़ें आपके लिए लेकर आया आपका भाई आज अल्हम्दुलिल्लाह से। ये 2 आ चुकी हैं। अभी आपको 3 नंबर वाली दिखाता हूँ। ये दोस्तों माशाल्लाह से आ रही है नंबर 3 पे। अकेले जानवर क्यों दिखा रहा हूँ, ताकि अगर आप लोग कार्गो में भी जानवर मंगवाते हो ना तो आपको ये ना लगे कि शादेब भाई ने आपको चीज़ें क्या दिखाई थी और भेजी क्या है। ये मज़े की बात ये मेरे प्यारे भाई, अभी सर्दियाँ शुरू होने वाली हैं तो लोग कहते हैं कि शादेब भाई सर्दियों से पहले आप इनकी वैक्सीनेशन यानी कि करवा दें, तो इनकी वैक्सीनेशन भी करवा के देंगे मेरे प्यारे भाई। बाकी जो इनकी एहतियाती तदाबीर होगी वो आपको कॉल और व्हाट्सएप पे बता देंगे। नंबर हमारे मौजूद होते हैं, आप उन नंबरों पर रब्ता कर सकते हैं। इसका प्रिंट देखें और इसका माशाल्लाह से फेस देखें, प्योर गुलाबी फेस है, अबलक प्रिंट के अंदर आ रही है माशाल्लाह से। 3 पे आ रही है। अभी आपको 4 वाले दिखाते हैं। ये देखें मेरे भाई, इसका पेट देखें अभी से कितना माशाल्लाह से, ये देख लें बिल्कुल ही ज़बरदस्त। जब ये तैयार हो जाएगी यही बकरी आप लोग 70, 75, 80 लाख तक भी सेल कर सकते हैं। लेकिन मेरे प्यारे भाई आपको कामयाबी अगर लेनी है ना गोट फार्मिंग के अंदर, एक बार ये चीज़ें रखें, इनका एक एक सूआ देखें, इनके बच्चे तैयार करें, फिर अगले सूए के अंदर इनको गबन बेचना चाहें तब आपके इनके ये बच्चे तैयार हो जाएंगे। तब तक ये 4 पे आ रही मेरे भाई, देसी बकरी आ रही है, बिल्कुल ही खूबसूरत चीज़। ये अभी आपको 5 नंबर वाले दिखाते हैं। मेरे प्यारे भाई मैं हर बार आप दोस्तों के लिए जानवर चुन चुन के निकाल के आता हूँ। ये देख लें इसके अंदर मैंने राजनपुरी, शेरा प्रिंट, अबलक, मक्खी चीने जानवर ऐड करके दिए। मुदरसा मंडी के अंदर इस तरह के बकरे की कीमत कम से कम आपको 40,000 देंगे, लेकिन आपके भाई की तरफ से आपको ये 25,000 रुपये में जा रहा है। लेकिन हाँ ये आप कहेंगे ना अलग अलग जो 2 बकरे हैं वो आपको 65,000 रुपये के मिलेंगे। ठीक है मेरे प्यारे भाई, ये मैं आपको बार बार बता दूँ। ये मक्खी चीना बकरा आ रहा है नंबर 5 पे आ रहा है ना अहमद। अभी 5 वाला, 6 वाला और 7 वाला 2 जो यानी कि अबलक वाली पटें वो दिखाता हूँ, फिर 4 राजनपुरी अंदर जानवर दिखाता हूँ। वंजन अहमदी को ये देखें मेरे भाई, ये जानवर अभी 5 जानवर आपके भाई ने आपको दिखा दिए अल्हम्दुलिल्लाह से। इनकी क्वालिटी देखें और इनकी खूबसूरती देखें। इस तरह की चीज़ें कोई भी नहीं दिखाएगा पूरे डेरा गाजी खान में आपको।
ये मेरे प्यारे दोस्तों ये देखें लास्ट 6 नंबर पे आ रही है ना, ये 6 नंबर पे पाठ आ रही है माशाल्लाह से। इस मोहम्मदपुर के अंदर 30,000 से लेकर 32,000 तक देते हैं, लेकिन हम आपको ये 25,000 रुपये में दे रहे हैं विद कार्गो। पूरे पाकिस्तान में 1,000 लगे जानवर का, 2,000 लगे वो हमारा होगा। यार क्या ही बात है, आपके लिए स्पेशल है सिर्फ हमारी गुड़िया की तरफ से। ये आ रही है माशाल्लाह से नंबर 6 पे। अभी आपको 7 नंबर वाली अबलग वाली दिखा के फिर राजनपुरी 4 जानवर दिखाते हैं। मेरे प्यारे भाई वीडियो आप लोग पूरी देखा करें, उसके अंदर ये होता है हम आपके लिए मेहनत करते हैं, आपको एक एक करके क्यों दिखाते हैं ताकि आपको सही माने में चीज़ों का पता चले। बाकी इनका कोई मसला मसाइल हो आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। किसी तरह का भी इनको खाने में मसला हो रहा हो या कोई भी इस तरह का इशू आ रहा हो ना, मेरे नंबर मौजूद होते हैं। अगर मैं कॉल पे जवाब नहीं दे सकता व्हाट्सएप पे एक मैसेज छोड़ दें। ये 7 जानवर अभी आपको कलर वाला दिखा देता हूँ, फिर 4 राजनपुरी भी दिखा देता हूँ मेरे भाई। ये मेरे प्यारे दोस्तों 7 जानवर आप लोगों ने चेक कर ली। अगर आप लोग ये अलग लेना चाहेंगे तो ये आपको भी मिल जाएंगे, व्हाट्सएप पे इनका रेट वगैरह बता देंगे मेरे प्यारे भाई। ये आपको अलग 25,000 रुपये में नहीं मिलेंगे, इनकी प्राइस ज़्यादा मिलेगी, ये मैं आपको बता दूँ बार बार। ठीक है मेरे प्यारे भैया, आप लोग देख लेना। अकेली पठें कम से कम 70,000 रुपये की हैं, लेकिन ये भी आज आपको मेरे प्यारे भाई 25,000 के अंदर जा रही हैं स्पेशल लॉट के अंदर। अभी आपको वो 4 राजनपुरी वाले जानवर भी दिखा देता हूँ मेरे प्यारे भाई। ये माशाल्लाह से दोस्तों प्योर राजनपुरी पठ आ रही है माशाल्लाह से। अकेली पठ की कीमत कम से कम आपको पता है 30-32,000 रुपये होती है। आप कहते हैं शादी भाई आप हमें कम रहे, मेरे प्यारे भाई हम लोग अपने फार्म के जानवर तैयार करते हैं या अगर परचेज़ वगैरह करते हैं ना तो ज़्यादा रोज़ी नहीं लेते। मैं आपको लोगों की तरह बोलूँ मैं 1000 यानी कि 200 लेता हूँ, 300 500 नहीं, 1000-1500 रोज़ी रखना हमारा हक है, क्योंकि आपको पता है महंगाई है मेरे प्यारे भाई। मंडियों में जाना होता है, खर्चा किराया सारा कुछ डाल के हक हलाल की रोज़ी करते हैं, आपके लिए चीज़ अच्छे लेके आते हैं मेरे प्यारे भाई। ये आ रही है माशाल्लाह से नंबर 8 पे आ रही है। मैं अभी आपको 9 और 10 और 11 दिखाते हैं मैं यार। अच्छा दोस्तों मज़े की बात है, ये राजनपुरी के अंदर भी आ रही है, वैसे इसको ना शेरा प्रिंट के अंदर प्रिंट भी है। ये टांग के ऊपर है, दूसरे साइड वाला दिखाओ अहमद, ये देखें ये साइड पे ये शेरा प्रिंट का दाग आ रहा है माशाल्लाह से। आप लोग चेक कर लेंगे, समझ लो ये राजनपुरी और शेरा प्रिंट के अंदर क्रॉस के अंदर, या बकरी शेरा प्रिंट के अंदर होगी, बकरा राजनपुरी होगा, या तो ज़्यादा बकरा जो होगा शेरा प्रिंट के अंदर होगा ज़्यादातर बकरा ज़्यादा, क्योंकि आपको पता है ज़्यादा नस्ल जो जाती है ना वो बकरे के ऊपर जाती है, बकरी जो होगी ना वो शेरा प्रिंट की होगी। ये आ रहा है माशाल्लाह से नंबर 9 पे। अभी आपको 10 नंबर वाली पट और 11 वाला बकरा दिखा के फिर पूरी लाट एक साथ दिखाते हैं। ये भी माशाल्लाह से दोस्तों राजनपुरी अबलग के अंदर आ रही है, ये माशाल्लाह से आ रही है नंबर 10 पे आ रही है अहमद, ये 10 पे आ रही है। अभी आपको ब्रीडर बकरा माशाल्लाह ये देखें वजनी बकरा है माशाल्लाह से दोस्तों। आप लोग इसको तैयार करें ना कुर्बानी के ऊपर, यही बकरा लाख से ऊपर सेल कर सकते हैं। यूँ समझ लें 2 लाख रुपए के आपके बकरे बिकने हैं मेरे प्यारे भाई कुर्बानी के अंदर। तो पीछे से कितना जानवर रह जाए, टोटल 70,000 रुपये में आपको यानी कि जानवर पड़ेंगे। उनके बच्चों के अलावा बच्चे आप उनके तैयार करें, नस्ल के ऊपर ब्रीड के ऊपर आप लोग कितना ज़्यादा प्रॉफिट ले सकते हैं। ये नहीं है कि आपको 1-2 महीने के अंदर मेरे प्यारे भाई, 5 महीने के अभी यानी कि बाद जब बच्चे देंगी उनके बाद ये 5 महीने और लेंगे, यानी कि 10 महीने ये, फिर 2 महीने के बाद बकरी हीट पे दोबारा भी आ जाती है। यानी कि तकरीबन 14 माह का प्रोसेस है, 1 साल के ऊपर का। तो 1 साल के अंदर आप लोग कितना प्रॉफिट कमा सकते हैं 11 जानवरों में से, ये आप लोगों को खुद सोच लें। अभी आपको सारे जानवर एक साथ चला फिरा के दिखाते हैं। कीमत दोबारा सुन लें, 2,75,000 रुपये इनकी बनती है विद कार्गो। लाहौर करवाएँ, कराची करवाएँ, गुजरांवाला, इस्लामाबाद, पिंडी, शेखुपुरा, हाफजाबाद या पेशावर, पूरे पाकिस्तान में जहाँ भी आप लोग कहेंगे ना कार्गो विद हमारी होगी। ठीक है मेरे प्यारे भाई 11 जानवरों की। अभी चलते हैं आपको पूरी लाट एक साथ दिखाते हैं।